हेलो गाइस, आप देख सकते हैं यहाँ कंप्लीट हो गया है। तो दरअसल आप लोग इस रूम का मेडिकल कॉलेज है, तो आप लोग बताइएगा कमेंट है अच्छा खूबसूरत बनाया है कि नहीं। अभी कंप्लीट पर तैयार नहीं हुआ है। तो यहाँ देख सकते हैं ये आपको हो गया बाथरूम। बाथरूम हो गया है, देख सकते हैं। देख सकते हैं ये बाथरूम हो गया है। तो ये नल का दिया गया है, यहाँ भी है, यहाँ भी है। ये मैप हो गया आपको बाथरूम वगैरह का, समझे ना। देखिए है ना। हाँ, कमेंट में बताइएगा। ओके।